हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू आवर चैनल इंग्लिश माध्यम के प्लेटफॉर्म पे मैं हूं आपकी एडुकेटर प्रियंका ठाकुर और हम सॉल्व कर रहे हैं एडिटोरियल बेस्ड प्रैक्टिस एक्सरसाइज। स्टार्ट करते हैं आज का सेशन विद थॉट ऑफ द डे, दैट इज हार्ड वर्क एंड डेडिकेशन लीड्स टू सक्सेस। यानी कि आप अगर मेहनत करेंगे, आप अगर डेडिकेटेडली काम करेंगे तो आपको सफलता की ओर आप बढ़ते रहेंगे। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन एंड प्रैक्टिस एक्सरसाइज फॉर एसएससी जीएल 2025। The 12-day war between Iran and Israel ended with a tense ceasefire। बोल रहे हैं जो 12 दिन लंबा चला युद्ध ईरान और इसराइल के बीच में, वो बड़े ही टेंस सीजफायर, टेंस यानी कि बड़े ही अ, इसमें बहुत ज्यादा टेंशन भरी हुई थी। ऐसा नहीं तनाव भरी थी, ऐसा नहीं कि दोनों ने बहुत सहमति के साथ में कर लिया। बहुत तनावपूर्ण स्थिति में पहुंच कर ये सीज फायर हुआ है। Israel claims that it has set back। बोल रहे हैं इसराइल क्लेम्स मतलब कि दावा करता है कि इट हैज सेट बैक ईरान न्यूक्लियर प्रोग्राम बाय ईयर्स, कि उनने ईरान का जो न्यूक्लियर प्रोग्राम है उसको कई साल सेट बैक मतलब पीछे कर दिया है इन अ हिस्टोरिक विक्ट्री, और उनकी ऐतिहासिक जीत हुई है। बट द रियलिटी अपीयर्स टू बी मोर कॉम्प्लेक्स, लेकिन जो वास्तविकता है वो बहुत ज्यादा जटिल लग रही है। ईरान हैज सफर्ड इनॉर्मस डैमेज। जाहिर बात है ईरान को बहुत भारी नुकसान हुआ है। इनॉर्मस मतलब बहुत ज्यादा मात्रा में यहाँ पे नुकसान हुआ है। इट्स की न्यूक्लियर फैसिलिटीज वर अटैक। क्यों? क्योंकि उनके मुख्य जो न्यूक्लियर फैसिलिटीज थी, स्थापनाएं थी, उनको अटैक किया गया। मच ऑफ इट्स टॉप चेन कमांड वॉज एलिमिनेटेड। उनके जो टॉप लीडर्स थे, चाहे आर्मी के हो गए और किसी चीज के हो गए, तो उनके जो अधिकतम टॉप लीडर्स थे उनको हटा दिया गया, यानी कि मार दिया गया। एंड इट्स एयर डिफेंस प्रूव्ड वर्चुअली इनइफेक्टिव। और उनका जो एयर डिफेंस है वो वास्तविकता में इनइफेक्टिव साबित हुआ। मोर देन 600 पीपल मोस्टली सिविलियंस वर किल्ड। 600 से भी ज्यादा लोग, जिनमें से अधिकतम सिविलियन थे, वो मारे गए। इट विल टेक ईयर्स इफ नॉट डेकेड्स फॉर ईरान टू रिबिल्ड व्हाट इट हैज लॉस्ट। तो बोल रहे हैं अगर 10-12 साल मतलब दशक ना लगे, पर कई साल तो लगने वाले हैं ईरान को, जो उनने हारा है इस युद्ध में, जो उनको नुकसान हुआ है उसको पुनः स्थापित करने में। Yet, victories and defeats in wars are not measured by material losses alone। बोल रहे हैं लेकिन फिर भी जो किसी भी युद्ध में हार जीत है, वो वहां पे कितना जान माल का नुकसान हुआ है उससे अनुमान नहीं लगाया जाता। Despite the losses and a clear power imbalance, Tehran has refused to capitulate। बोल रहे हैं बावजूद इतने जो भी उनके हार हुई है, बावजूद उसके, और वास्तविकता में वहां पे साफ स्पष्ट एक पावर इम्बैलेंस देखने मिल रहा है, फिर भी ईरान ने कैपिचुलेट करना यानी कि अपना जो भी दुश्मन है उसके सामने हार मानने से इनकार कर दिया है। ठीक है, उसको ये स्वीकार करने से मना कर दिया कि हम युद्ध केवल हार मान के रोक रहे हैं। Its government recovered swiftly from the initial shock of June 13। जो 13 जून को इनको शॉक लगा था, उसके बाद में शॉक यानी कि झटका लगा था, उसके बाद में इनकी गवर्नमेंट ने बड़ी ही स्विफ्टली यानी कि बड़ी स्मूथली, बड़ी तेजी से रिकवर कर लिया। And its sustained retaliatory campaign of ballistic missiles and drone attacks exposed vulnerabilities in Israel's vaunted multi-layered air defense system। बोल रहे हैं और जितना उनने मजबूती से रिटेलिएशन अपना कैंपेन चलाया अपने बैलिस्टिक मिसाइल्स और ड्रोन अटैक्स के माध्यम से, उसने इसराइल का जो वांटेड वांटेड मतलब प्रख्यात, मतलब कि जिसको बहुत फेमस है, तो आपको पता है इसराइल का आयरन डोम सिस्टम जो है, एयर डिफेंस सिस्टम, वो बहुत फेमस है। तो बोल रहे हैं उनका जो बहुत ही फेमस मल्टी लेयर्ड एयर डिफेंस सिस्टम है उसको भी उनने वल्नरेबिलिटीज में एक्सपोज कर दिया, यानी कि उसको भी उनने काफी हद तक नुकसान पहुंचा दिया। देयर वर डेथ्स, वहां पे मौतें भी हुई। प्राइम मिनिस्टर बेंजामिन नेतान्याहू, प्रधानमंत्री बेंजामिन नेतान्याहू, who claimed early that his campaign could lead to regime change in Iran, जिन्होंने पहले दावा किया था कि उनके इस कैंपेन की वजह से, जो उन्होंने युद्ध छेड़ा है ईरान के अगेंस्ट में, उससे ईरान में सरकार बदल सकती है, वॉज इवेंचुअली फोर्स टू एक्सेप्ट अ सीज फायर। अंततः उन्हें मजबूर किया गया कि वो सीज फायर एक्सेप्ट करें। आफ्टर यूएस स्ट्रक ईरान न्यूक्लियर प्लांट्स। कब? जब यूएस ने ईरान के न्यूक्लियर प्लांट्स के ऊपर हमला किया, यूएस प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप, तब यूएस प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप, हु हैड डिमांडेड, ये तब कब किया उन्होंने सीज फायर एक्सेप्ट, जब यूएस ने ईरान के न्यूक्लियर प्लांट्स पे अटैक कर दिया। यूएस प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप हु हैड डिमांडेड तेहरान अनकंडीशनल सरेंडर, जिन्होंने तेहरान को बेशर्त, बिना किसी शर्त के सरेंडर करने के लिए कहा,
announced de-escalation after Iran carried out a symbolic strike on American bases in Qatar and Iraq on Monday night. तो इन्होंने अपनी तरफ से de-escalation यानी कि कमी की घोषणा कर दी. कब? जब ईरान ने carried out मतलब कि किसी चीज को अंजाम देना, किस चीज को, एक सिंबॉलिक स्ट्राइक. उदाहरण के रूप में उनने अमेरिकन बेसिस जो थे कतर और इराक में उनके ऊपर मंडे रात को हमला किया. उसके बाद The war could have far-reaching implications for the regional order. बोल रहे हैं इस युद्ध के बड़े ही दूरगामी परिणाम हो सकते थे गल्फ कंट्रीज में, वेस्ट एशिया का जो रीजन है इसमें जो रीजनल लॉ एंड ऑर्डर बना हुआ है, जो ऑर्डर स्थिरता बनी हुई है उसके लिए. ईरान has reasserted itself as a counterbalance to Israel in an otherwise unipolar West Asia. ईरान ने फिर से ये साबित कर दिया कि हम इजराइल को काउंटर बैलेंस कर रहे हैं, जो अदरवाइज आमतौर पे यूनिपोलर यानी कि एक तरफा वेस्ट एशिया रहता है उसमें. तेहरान is likely to rebuild its conventional arsenal. तेहरान का ऐसा लग रहा है कि वो अपना जो कन्वेंशनल हथियारों का बेड़ा है उसको रिबिल्ड करेंगे. बॉल्स्टर रिलेशनशिप्स विद रशिया, अपने रिश्ते रशिया के साथ में और चाइना के साथ में मजबूत करेंगे. एंड रीसेट टाइज इन द रीजन, और इस इलाके में अपने जो समझौते हैं, दोस्ती यारी है, रिश्ते हैं, वो और ज्यादा यहाँ पे रीसेट करेंगे, यानी कि दोबारा से उनके ऊपर विचार विमर्श करके दोबारा कुछ सोच विचार करके उनको चेंज या नहीं चेंज करना है वो फैसले लेंगे. ऑन द अदर साइड, वहीं दूसरी ओर Israel's over-reliance on the US was again laid bare when faced with major conventional changes. बोल रहे हैं वहीं इजराइल का जो ओवर डिपेंडेंस है किसके ऊपर, यूएस के ऊपर, ये अगेन लेड बेयर मतलब किसी चीज को उजागर करना जो पहले सीक्रेट था, उसने क्या उजागर कर दिया. व्हेन फेस्ड विद मेजर कन्वेंशनल चैलेंजेस, जहां पे यहाँ पे इनको बहुत सारी चुनौतियों का सामना करना पड़ा, तो उसने साफ उजागर कर दिया कि कितना उनका निर्भरता है. When it launched the war, it knew that it would not be able to destroy Iran's nuclear facilities on its own. जब उन्होंने युद्ध छेड़ा, किन्होंने, किसकी बात करें, इजराइल की बात करें ना, ऑन द अदर साइड इजराइल. तो इजराइल ने जब युद्ध छेड़ा तब उसको पता था कि ये पूरी तरीके से ईरान के न्यूक्लियर फैसिलिटीज को अकेले डिस्ट्रॉय नहीं कर पाएगा. The US, which was participating in the defense of Israel by intercepting Iranian projectiles. US जो कि इस युद्ध में इजराइल के डिफेंस में काम कर रहा था, उसमें उसके तौर पे उसने यहाँ पे पार्टिसिपेट किया था, इस युद्ध में हिस्सा लिया था. कैसे? जो भी इरानियन प्रोजेक्टाइल्स यानी कि इरानियन चाहे मिसाइल्स हों चाहे ड्रोन्स हों उनकी तरफ आ रहे थे इजराइल की तरफ, उनको वो बीच में इंटरसेप्ट कर था. ज्वाइंट इन, वो भी बीच में शामिल हो गया. गिविंग टेल एविव एन एग्जिट स्ट्रैटेजी, जिसने की टेल एविव को एक एग्जिट स्ट्रैटेजी दे दी, यानी कि एक प्लान्ड तरीका दे दिया कि वो कैसे उस युद्ध से बाहर निकलेगा. But the US, which has burnt its finger in Afghanistan, Iraq and Libya, लेकिन US जिसने अपने हाथ पहले ही अफगानिस्तान, इराक और लिबिया में जला लिए हैं, did not want to get entangled in another forever war. वो फिर एक और दीर्घकालीन, forever मतलब अनंत काल तक चलने वाला युद्ध, उसमें खुद को entangle नहीं करना चाहता था, यानी कि उलझाना नहीं चाहता था. This left Mr. Netanyahu with no other option but to accept a ceasefire. तो इस सब कारणों की वजह से नेतान्याहू के पास में और कोई ऑप्शन नहीं बचा बजाय कि सीज फायर को एक्सेप्ट करने के. With the regime he wanted to overthrow, उसी सरकार के साथ में जिसको वो सत्ता से हटाना चाहता था. US intelligence agencies assess that the Iranian nuclear program has been set back by only a few months. अभी इस रिपोर्ट के ऊपर भी बहुत ज्यादा चर्चा हो रही है. यूएस की जो सिक्योरिटी एजेंसीज है खुद की, उन्होंने ये एक्सेस किया है इंटेलिजेंस ने कि हमने उसको इतना ही हमने उसको पूरी तरीके से डिस्ट्रॉय नहीं कर पाए हैं, इतना ही नुकसान पहुंचा पाए कि कुछ महीने डिले हो जाएगा. लेकिन वहीं डोनाल्ड ट्रंप का कहना है कि भाई ये सब फर्जी लोग हैं, इनको बाहर निकाल दो, गायब हो गए कुछ लोग, बहुत वहां पे इस चीज के ऊपर बवाल मचा हुआ है. तो बोल रहे यूएस की जो इंटेलिजेंस एजेंसीज हैं उनके मूल्यांकन के अनुसार ईरान का जो न्यूक्लियर प्रोग्राम है उसको केवल सेटबैक इतना ही मिला है कि वो कुछ महीने पीछे हो गया है, साल भी नहीं, कहाँ दशकों की बात करी थी, साल भी नहीं, कुछ महीने पीछे हुआ है. इन इफेक्ट
अब प्रभावित रूप से द वॉर फेल्ड टू डिलीवर इट्स ऑब्जेक्टिव, जो ये युद्ध हुआ इसका जो उद्देश्य था वो तो पूरा नहीं हो पाया, एंड हैज ब्रॉट द सिचुएशन फुल सर्कल, और ये स्थिति पूरी जस की तस हो गई है, जहां से शुरू हुए वहीं आगे, फुल सर्कल मतलब जहां से शुरू किया घूम फिर के वहीं आगे। द अर्जेंट नीड फॉर अ डिप्लोमेटिक सोल्यूशन, तो इसका मतलब क्या है कि अभी एक डिप्लोमेटिक सोल्यूशन की जरूरत है, और वो भी जल्द ही जरूरत है। फॉर डिप्लोमेसी टू सक्सीड, अब किसी भी डिप्लोमेसी को, किसी भी कूटनीतिक बातचीत को सफल होने के लिए द यूएस मस्ट एंगेज इन सीरियस टॉक्स, यूएस को बहुत गंभीरता से बात करनी चाहिए विद क्रेडिबल प्रोमिसेस ऑफ इकोनॉमिक बेनिफिट्स फॉर ईरान इन रिटर्न फॉर एक्सेप्टिंग लॉन्ग टर्म वेरीफाइबल लिमिट्स ऑन इट्स न्यूक्लियर प्रोग्राम। बोल रहे हैं कि उनको यूएस को गंभीरता से बातचीत करनी चाहिए और क्रेडिबल यानी कि विश्वसनीय प्रोमिसेस, वादे मिलने चाहिए इकोनॉमिक बेनिफिट्स के, किसको, ईरान को, ताकि जो उनके जो लॉन्ग टर्म और बहुत वेरीफाइबल लिमिट्स यानी कि जस्टिफाइड या फिर एक सीमा तय की जाएगी उनके न्यूक्लियर प्रोग्राम के ऊपर, उससे होने वाले उनको रिटर्न्स मिल सके, बेनिफिट्स मिल सके। सेकेंड, दूसरा, वॉशिंगटन मस्ट रेन इन इजराइल, और वहीं दूसरी ओर वॉशिंगटन यानी कि यूएस को मस्ट रेन इन, रेन मतलब किसी को कंट्रोल करना, तो अपने दोस्त इजराइल को उनको कंट्रोल करना चाहिए। एज लॉन्ग एज मतलब जब तक इट्स क्लोजेस्ट एलाय, इनका सबसे निकटतम सहयोगी, कंटिन्यूज टू बॉम्ब इट्स एनिमीज, अपने दुश्मनों को विद इम्प्यूनिटी, बिना किसी रोक टोक के, बिना किसी डांट फटकार के लोगों को, अपने दुश्मनों को बॉम्ब गिराता रहेगा। ऑर्डर एंड स्टेबिलिटी विल रिमेन आउट ऑफ रीच फॉर वेस्ट एशिया, तब तक वेस्ट एशिया में स्थिरता बनाना, ऑर्डर मेंटेन करना बहुत दूर की बात हो जाएगी। यानी कि घूम फिर के बात यही आ गई कि इजराइल को थोड़ा सा अपने आप को रिस्ट्रेन करना चाहिए, और बाकी जो देश है उनको भी इजराइल को इतना सपोर्ट नहीं करना चाहिए हर चीज में, हर जगह जहां देखो बॉम्ब गिरा दे, तो उनको ये चाहिए कि उनको कंट्रोल करने के लिए बोले। What is the predominant tone of the passage? पैसेज की टोन कैसी है? यहाँ पे जो एक्शन हुआ, कार्य हुआ, उसको क्रिटिसाइज किया जा रहा है, लॉडरेटरी तो नहीं है ना, प्रशंसनीय तो नहीं है, यहाँ पे प्रेस तो नहीं कर रहा किसी का, वाह वाह बड़ा अच्छा काम कर दिया, युद्ध कर दिया, 600 लोग एक तरफ मारे गए, दूसरी तरफ इतना नुकसान हुआ, न्यूक्लियर थ्रेट चला हुआ था, लॉ एंड ऑर्डर पूरा बर्बाद हो गया, इकोनॉमी पूरी तहस नहस या फिर कहें विचलित हो गई, तो ये प्रशंसनीय तो है नहीं, तारीफ करने वाली तो बात नहीं है, तो लॉडेटरी नहीं है। अलार्मिस्ट, चिंताजनक, चिंताजनक अब नहीं है स्थिति, अब सिर्फ एनालाइज किया गया और जो घटनाक्रम हुआ उसको क्रिटिसाइज किया गया, क्योंकि ये जरूरी नहीं है कि इतना गंभीर यहाँ पे विषय होता, दुनिया को जरूर वापस से अपनी सीट से जंप अप करना पड़ता, इतनी ज्यादा स्थिति खराब नहीं होती अगर सूझबूझ के साथ में काम लिया जाता। एनालिटिकल एंड क्रिटिकल बिल्कुल करेक्ट है, डिटैच्ड एंड प्योरली डिस्क्रिप्टिव इनकरेक्ट है। यहाँ पे राइटर जो है उनका एक ओपिनियन है कि जो पॉलिसी शिफ्ट हुआ होना चाहिए उसकी तरफ ये रुझान रखते हैं। दूसरी चीज, इजराइल को ये क्रिटिसाइज कर रहे हैं कि उनको बेरोक टोक ऐसे हमले नहीं करने चाहिए, वरना ऑर्डर मेंटेन करना, स्टेबिलिटी लाना मुश्किल हो जाएगा। व्हाट इज द मेन थीम ऑफ द पैसेज? पैसेज की थीम क्या, मेन थीम क्या है? जो डिप्लोमेटिक फेलियर या जो वॉर छिड़ गया था इजराइल और ईरान के बीच में, उसकी बात की जा रही है। मिलिट्री सक्सेस ऑफ इजराइल्स प्रीएम्प्टिव स्ट्राइक्स इनकरेक्ट है, यहाँ पे मिलिट्री सक्सेस तो नहीं मिली ना इजराइल को। द रिसर्जेंस ऑफ ईरान एज अ रीजनल पावर, ये भी इनकरेक्ट है, ईरान कोई रीजनल पावर बन के तो नहीं उभरा है। द फेलियर, वो बैलेंस कर रहा है, इजराइल वेस्ट एशिया में ही इजराइल है, वेस्ट एशिया में ही ईरान है, तो इजराइल की पावर को बैलेंस आउट कर रहा है ईरान, ठीक है, पर ये नहीं है कि ईरान बहुत बड़ा कोई महान देश बन के उभर आया है। द फेलियर ऑफ अ मिलिट्री ओनली स्ट्रैटेजी एंड अर्जेंट नीड फॉर डिप्लोमेसी, बिल्कुल करेक्ट है, क्योंकि यहाँ पे युद्ध के माध्यम से आप हल नहीं निकाल सकते, आप तबाह जरूर कर सकते हैं दूसरे देश को, पर हल नहीं निकलेगा, ठीक है, तो बेहतर है कि डिप्लोमेटिक तरीके से बातचीत की जाए। What can be inferred about the effectiveness of Israel's military campaign against Iran? बोल रहे हैं इजराइल का जो मिलिट्री कैंपेन रहा ईरान के अगेंस्ट में वो कितना प्रभावशाली था। It decisively destroyed Iran's nuclear capabilities for decades. Incorrect है। It succeeded completely forcing Iran's unconditional surrender. ये भी नहीं हुआ, हालांकि यूएस चाहता था ये हो जाए पर नहीं हुआ। It failed to meet its strategic objective despite causing massive destruction. बिल्कुल करेक्ट है, उद्देश्य था कि ईरान की न्यूक्लियर फैसिलिटीज को डिस्ट्रॉय कर दिया जाए जिससे कि ईरान उसको नहीं इस्तेमाल कर पाए, पर हुआ ऐसा नहीं। हुआ क्या? तबाही हुई, पर ईरान की न्यूक्लियर फैसिलिटीज को शायद उस हद तक नुकसान नहीं पहुंचा कि वो इतना पीछे हो जाए या फिर वो उसको दोबारा स्टार्ट ही ना कर पाए।
या और रिजिम चेंज भी नहीं हो पाया वहां पे, सो ऑप्शन सी इज करेक्ट। What action did the US president take after Iran's symbolic strikes on American bases? ईरान ने जो सिंबॉलिक रूप से अमेरिकन बेसिस के ऊपर हमला किया, उसके बाद यूएस प्रेसिडेंट ने क्या कार्रवाई करी? तो उन्होंने सीज फायर की या डी एस्केलेशन की घोषणा कर दी। ऑर्डर्ड एन इमीडिएट फुल स्केल इन्वेजन ऑफ ईरान, इनकरेक्ट है। अनाउंस डी एस्केलेशन, बिल्कुल करेक्ट है। डिक्लेयर्ड अनकंडीशनल सपोर्ट फॉर इजराइल टू कंटिन्यू द वॉर, नहीं। withdrew US troops from the Middle East, incorrect है, option B is correct. Why was Prime Minister Netanyahu ultimately forced to accept a ceasefire? क्यों अंततः उनको एक ceasefire accept करना पड़ा? क्योंकि उनकी तरफ भी तबाही काफी हो रही थी, ठीक है, और यूएस जो है अब इस कंफ्लिक्ट को और बढ़ाना नहीं चाहता था, क्योंकि वो पहले ही चोट खाया हुआ है अफगानिस्तान में, इराक में, लीबिया में, सीरिया में, इन सभी देशों में यूएस ने ही हस्तक्षेप किया है बीच में, और उनके सैनिक इतने सालों से वहां पे फंसे हुए हैं, वहां पे तबाही मचती रहती है, उनके सैनिक वहां पे फंसे रहते हैं, ठीक है। यूएस डिड नॉट वांट अनदर प्रोलॉन्ग्ड कॉन्फ्लिक्ट, बिल्कुल करेक्ट है, ए इज करेक्ट। दैट्स ऑल, आज के सेशन में इतना ही। सिमिलर फुल 25 क्वेश्चन प्रैक्टिस एक्सरसाइज सॉल्व करने के लिए आप हमारा पेड कोर्स ले सकते हैं फ्रॉम द वेबसाइट और ऐप। पेड कोर्स के अंदर आपको आरसी, पैरा जंबल के क्वेश्चंस, क्लॉज टेस्ट के क्वेश्चंस, एंटोनिम्स के क्वेश्चंस, एरर फाइंडिंग के क्वेश्चंस आपको मिलेंगे, जिससे जो कि बिल्कुल एग्जाम पैटर्न बेस्ड है, एसएससी का जो एग्जाम है उसी के पैटर्न के ऊपर है। तो आप अपनी प्रैक्टिस को और इम्प्रूव करने के लिए पेड कोर्स से जितना हो सके उतना प्रैक्टिस कीजिए, ताकि आपको एग्जाम टाइम पे ये ना लगे कि काश मैंने उस टाइम ये प्रैक्टिस कर ली होती या मैं प्रैक्टिस में कमी खा गया, ठीक है। आप इसको एक मॉक टेस्ट की तरह सॉल्व कीजिए, तो आपके और ज्यादा इंप्रूवमेंट होती रहेगी। अगर कोई भी डाउट या क्वेरी है, कोर्स को परचेज करने से रिलेटेड शो नहीं हो रहा, कैसे एक्सेस करना है, तो कॉल डिटेल के लिए कॉल नंबर दिया गया है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, उस पर आप कॉल कर सकते हैं, ठीक है। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग। अगर कंटेंट पसंद आया हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। टिल देन कीप लर्निंग एंड कीप प्रैक्टिसिंग।